कैसे खोलें और खोलने और नोकिया सैमसंग मोटोरोला। चीन मोबाइल फोन किसी भी मोबाइल सेल फोन आता सेल फोन के किसी भी अन्य किसी भी मोबाइल सेल फोन रूप से प्रक्रिया में मामूली बदलाव के साथ ही है करने मोबाइल सेल फोन हाओ जुदा करने के लिए खोलने के लिए और एक मोबाइल सेल फोन कर लिए निश्चित करें आप मोबाइल रिपेयर के लिए सभी आवश्यक उपकरण हैं बने के आगे बढ़ने वाले उपकरण आवश्यक होगी रहे हैं 5 6 और सेट यह बहुत उपयोगी है। ये स्क्रू फोन सलामी ब्लॉक एंटी स्टैटिक हाथ दस्ताने ESD सुरक्षित चाटा ESD सुरक्षित नोट। यह खुला एक मोबाइल सेल फोन जुदा वजह से मोबाइल फोन के अंदर बिजली के लिए बहुत मुश्किल होते हैं और अगर एहतियात बिजली रोकने के लिए नहीं लिया है क्षतिग्रस्त हो सकता है के लिए एक ही एंटी स्टैटिक या ESD सुरक्षित उपकरणों का उपयोग करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है।